आया है एक नई विचार, सरकार ने क्या चली है चाल। बच्चों को कुछ आए या ना आए, 6 साल में करना है पहली में प्रवेश, चाहे बच्चे हो अनपढ़ या समझदार। सरकार ने चलाई राजनीति की एक ऐसी चाल, अब बच्चे बनेंगे कामयाब। देंगे ना अब बड़े होकर सरकार को कोई जवाब, क्योंकि सरकार ने ही बनाया है इनका आधार बेकार। श्यामला मातरम वंदे मातरम, शुभ्र ज्योत्स्ना पुलकितया।